ये पहाड़ और पेड़ हमारे परिवार का हिस्सा है। इन्होंने हमें बहुत कुछ दिया है। अरे इस पहाड़ को कटो, इसमें से हमें सोना मिलेगा, जल्दी कटो। अरे ये मत करिया, ऐसे काम नहीं रुकेगा, हमारी मदद करो। अरे नीम ये यहाँ पर इन्हें मत काटे, अब ये कहाँ परिवार करिए। बस अब और विनाश नहीं होगा। ये पर्वत और ये वृक्ष मेरी शक्ति है। कौन है जो पेड़ काट रहा है? भागो भागो, जल्दी भागो, अपनी जान बचा। धन्यवाद, आपने हमें एक बड़े वार से बचा लिया। अब अभी प्रकृति को बचाने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना होगा।